So welcome friends again. Let's start with next problem. Next problem is related with again the capacitor with dielectrics. इसका भी थोड़ा सा प्रैक्टिस लेते हैं. पहले तो सेक्शन में हमने इलेक्ट्रिक फील्ड वो देखा. आई विल स्टार्ट विद द कैपेसिटर. आर वेरी सिंपल सिंपल प्रॉब्लम्स एक्चुअली. दे आर लाइक होमवर्क ओनली. You may solve that. I will just give you the idea, the hint I will give you, and you try to solve it. Okay, let us start. Here, a copper plate of thickness B is placed inside a parallel plate Weta. Inside a parallel plate capacitor of plate distance D and area A, as shown in the figure, the capacitance of the capacitor is. Okay. Now I have shown you the formula. When the metal plate is inserted, what happens actually? The remaining all is dielectrics. So you may see from here. Here you may see. Here is the dielectrics in between. यहाँ पे इसके बाहर ये dielectric है. तो पहले उसका thickness कितना था? D था. और उसमें बीच में metal का plate insert किया. तो अभी dielectrics कितना बच गया? D minus B. तो उतना ही रखने का उधर. थिकनेस टी है ना इसका, थिकनेस बी है ना इसका, तो वो रखने का उधर. तो एप्सिलॉन नॉट अपॉन डी करते हैं. तो उसके अलावा विल राइट एप्सिलॉन नॉट अपॉन डी माइनस बी. ऑफकोर्स के विल बी देयर. नो, देर इज नो डायरेक्टरी एक्चुअली. हाँ, देर यू हैव टू कंसिडर हियर एयर एज ए मीडियम बिटवीन. सॉरी, दिस मेटल प्लेट इज इंसर्टेड. So whatever is air remaining over there, that distance will be the same. No problem. Only K you will not write. If the dielectric is there, then you will write over here K. Okay. Let's go for the next one. Problem 7. Let me read that because you may not be able to read it properly. It's blurry. Okay. Wait for a while. Only 1 minute. I'll increase the brightness. Okay. Sorry for disturb. Okay. In the circuit given below, the capacitors A and B have identical geometry, but a material of dielectric constant 3 is present between the plate of B. दोनों भी सेम है कैपेसिटर, खाली B के लिए उन्होंने 3 डायरेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट K इज इक्वल टू 3 का मटेरियल यूज किया है. द पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस ए एंड बी. इसमें कुछ भी नहीं है ज़्यादा, सो डोंट टेक इट एज अ वेरी डिफिकल्ट वन. आपको खाली क्या करना है दिखाता हूँ, 2 मिनट. ये जो डायग्राम है वही बनाया है इधर डायग्राम. सो ए यू विल टेक द कैपेसिटर एज अ सी, एंड फॉर बी यू विल राइट के सी, बिकॉज सी डैश इज इक्वल टू के इंटू सी, बिकॉज ए इप्सिलॉन नॉट के अपॉन डी. द फॉर्मूला विल बिकम, सो बी विल बिकम 3 के, सॉरी 3c, because it is kc na, 3 k is equal to 3, so it will be 3c and this will be c and they both are in series. यहाँ पे दिखाएंगे हम कैसे आएगा वो, दोनों सीरीज में है, they are in series, so it is 3c into c upon 3c plus c, that is 4c, so this is 3c by 4. If it is 3c by 4, then I'll get capacity, sorry, charge. Charge is equal to C equivalent into V. C equivalent is 3C by 2 into 10. 2 5 is 10. So 15C by 2. ये चार्ज हो गया. और बाद में पोटेंशियल निकालेंगे V1. ओके, तो ये देखो जरा, ये डायग्राम देख के रखो. इधर दिखाता हूँ, इसका टोटल कैपेसिटेंस कितना आया? 3C by 4. अब इधर V1 will be here and V2 will be here, but charge will be same. The charge on this plate will be equal to charge on this plate. They both will be same. और ये दो चार्ज सेम होने से वो वही आएगा जितना हम हमारा इक्वेलेंट चार्ज आ रहा है, जो टोटल चार्ज ये आ रहा है 15C by 2. तो V1 कैसे निकालेंगे? ऑफ कोर्स Q is equal to CV. So V is equal to Q upon C. So ये Q 15C by 2 Q upon C.
So 15 c by 2 upon c, cc will get cancelled, 15 by 2, that is 7.5, and v2 will be 15 c upon 2 into 1 by 3c, क्योंकि यहाँ पे c था, यहाँ पे 3c हो गया ना, अभी मैंने निकाला था आप, तो 5 by 2, it is 2.5, so option number a b ना, so a will become, okay, so let's go for next problem, okay, problem number 8. Problem number 8 is about okay, very simple it is. A condenser has a capacitor of 2 microfarad and is charged to a voltage of 50 volt. Energy stored. Okay, so this I am giving as a homework. I'll not worry about that. You will do it. Okay, so it is a homework. So read that. Half cv square को use करो, okay? Half cv square को use किया, आपको answer मिलेगा 25 into 10 raise to 13 erg मिलेगा answer, okay? अरे इसको मैंने क्या किया? Microfarad to farad convert किया, तो answer मेरा joule में आ गया, तो joule 1 joule is 10 raise to 7 erg, okay? तो उसको 10 raise to 7 multiply किया, adjust किया, मेरा answer आ गया, okay? ओके ठीक है, बाद में प्रॉब्लम नंबर 9, ये भी एक्चुअली होमवर्क है आपका, दो मिनट, लेट मी डू इट फास्ट. ओ ओके, इसमें क्या, इलेक्ट्रॉन्स आर सेपरेटेड बाय डिस्टेंस 1 एंगस्ट्रॉम मिनट, ओके, व्हाट इज द कूलम्ब फोर्स बिटवीन देम, ये क्यों दिया है बीच में, थोड़ा सा आपका रिवीजन देने के लिए, ओके, ये भी होमवर्क है आपको. एंगस्ट्रॉम यूनिट टू मीटर कन्वर्ट करने के लिए 10 रेस टू माइनस 10 रखेंगे आप, ओके, और आर वो ले लेंगे 10 रेस टू माइनस 10, और क्यू वन क्यू टू विल बी चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन माइनस 1.6 इंटू 10 रेस टू माइनस 19, तो फोर्स कैसे आएगा, एफ इज इक्वल क्यू वन क्यू टू अपॉन आर स्क्वेयर, सो एटलीस्ट सॉल्व दिस एंड गिव मी द आंसर, ये तो होमवर्क है, ओके, सो प्रॉब्लम 9 आई विल कीप इट एज अ होमवर्क, सो डू दैट एंड शो इट टू मी, इट्स वेरी सिंपल, जस्ट एज अ प्रैक्टिस भी करना होगा आपको, बीच बीच में ऐसा छोटा छोटा प्रॉब्लम को प्रैक्टिस कर दे रहा हूँ, ओके, प्रॉब्लम नंबर 10, ओके, रीड द प्रॉब्लम, आई होप यू विल एबल टू रीड दैट, टाइम कंजम्पशन, ओके, इट्स ओके, नो प्रॉब्लम, इफ 4 इंटू 10 टू 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी इज रिक्वायर्ड टू मूव अ चार्ज ऑफ 0.25 कूलम बिटवीन टू पॉइंट्स, देन व्हाट विल बी द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन देम, दो पॉइंट के बीच में एक चार्ज मूव करना है अपने को 0.25 सी का, तो उसके लिए एनर्जी कितना लगता है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में दिया है 4 इंटू 10 टू 20, तो आपको पोटेंशियल डिफरेंस कितना लगेगा निकालना, तो फर्स्ट ऑफ ऑल एनर्जी निकाल के लेते हैं, एनर्जी कितना आएगा बेटा, एनर्जी तो आएगा दिया है आपका 4 इंटू 10 रेस टू 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो उसको जूल में कन्वर्ट करो, 1.6 इंटू 10 रेस टू माइनस 19 उससे मल्टीप्लाई किया तो आपको एनर्जी मिलेगा, वो करने के बाद वही एनर्जी इज इक्वल टू वर्क डन, सो वर्क डन इज स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ एनर्जी, तो उसको ऐसे लिखो, v इज इक्वल टू डब्ल्यू अपॉन क्यू, सो यू अपॉन क्यू, सब वैल्यू डालो, योर आंसर विल बिकम 256 वोल्ट, सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड nicely, so we'll go for, still two problems are there, today I will, what I'll do, I will come finish it in this only video, so that will not have a big time, okay, let me check it, whether problem number 11, how much time it takes, okay, bye, proceed, 1 minute, एक्चुअली दिस प्रॉब्लम डायरेक्टली आई पेस्टेड ऑफ देर, मैं बोला ठीक है डायरेक्टली स्टूडेंट को सॉल्व करके दिखाता हूँ, उधर लिखने का वगैरह जरूरत नहीं है, फटाफट सॉल्व करूँगा, ओके, ये क्या है अभी, प्रॉब्लम नंबर 11, कैपेसिटर ऑफ 20 माइक्रोफेरेड इज
connected in parallel with another capacitor of 10 microfarad which is charged up to 200 volt. Okay. ये आपको करना है, आपने ही करना है. इट्स वेरी इम्पोर्टेंट बिकॉज यू मस्ट बी एबल टू डू दैट. आपको दिखाता हूँ एक झलक में, देन 12-13 विल डू इट फॉर नेक्स्ट वीडियो. ओके 11 वी विल डू हियर. दिख रहा है आपको, थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ उसको. ठीक है, ओके. ये होमवर्क का प्रॉब्लम है, खाली आपको हिंट दिया. कैपेसिटर ऑफ 20 माइक्रोफेरेड चार्ज अप टू 500 वोल्ट. तो आपका 20 माइक्रोफेरेड का है, उसको मैंने चार्ज किया है. कितना किया है चार्ज? 100 वोल्ट तक चार्ज किया, सॉरी 500 वोल्ट तक. और दूसरा वाला है ये 10 माइक्रोफेरेड का, उसको 200. आफ्टर दैट ओके, दोनों को पैरेलल जोड़ा है. मतलब ये दे हैव गिवन ऑलरेडी, दिस इज चार्ज टू 500 एंड दिस इज चार्ज टू 200 एंड आफ्टरवर्ड्स दे हैव कनेक्टेड इन पैरेलल. तो आफ्टर कनेक्टिंग पैरेलल वी वांट द पोटेंशियल. सो फर्स्ट वी हैव टू कैलकुलेट द चार्ज. ओके कॉमन चार्ज वी हैव टू कैलकुलेट. सो सी इक्वेलेंट कितना क्या बढ़े यहाँ पे देखो, डायरेक्टली पैरेलल कनेक्ट किया मतलब 20 + 10, सो 30 माइक्रोफेरेड आएगा. वो हो गया, बाद में क्यू निकालने का. क्यू निकालने के लिए क्यू इज इक्वल टू सी वी. सो क्यू वन विल बी सी वन इंटू वी वन, सी वन वी वन. क्यू टू के लिए सी टू वी टू. तो क्यू वन प्लस क्यू टू मिल गया, तो क्यू टोटल मिल जाएगा, क्यू इक्विवेलेंट क्यू टोटल. और वी निकालने के लिए क्यू टोटल अपॉन सी इक्विवेलेंट. ओके आंसर विल बिकम 400 वोल्ट. सो आई होप यू अंडरस्टूड. लेट्स कंटिन्यू. ओके लेट्स कंटिन्यू बिकॉज अनदर टू प्रॉब्लम्स आर ओनली फॉर होमवर्क ओनली. ओके दीज आर ऑल्सो होमवर्क्स. So today you have to do this homework. Okay, I have tried my level best to give you different type of problems, but being at home I am also having some limitation, and I don't like to copy it down from the net and all and to show you. From net you can also download, so I have not done that work. Whatever the books I am having, I have taken the problems from them. Okay, दिस आर टू प्रॉब्लम्स, दिस इज वेरी सिंपल. ये आपको प्रैक्टिस के लिए, खाली प्रैक्टिस के लिए. इसलिए मैं प्रैक्टिस के लिए क्या कर रहा हूँ, थोड़ा सी ई टी का भी ले रहा हूँ, तो आपका दोनों भी टाइप का, दोनों भी ऑब्जेक्ट का प्रैक्टिस हो जाए. इसलिए कैपेसिटेंस बिटवीन द पॉइंट्स ए एंड बी ड्यूरिंग द सर्किट. ओके ये 1.5 पैरेलल में इसको 3 हो जाएगा, 3 3 3. आंसर ही बता दिया मैंने. ठीक है देख लो जरा. हाँ ये हर टाइम लेता हूँ मैं, every lecture I'm taking one because it is very important. Make it as a VIMP. I write over here VVIMP. okay ye type ka problem aapko har time mein aayega, uska difficulty level idhar udhar ho sakta hai. Thoda difficult, zyada difficult, kam difficult, jo kuch hai wo VIMP hai. Isme kya nikalna hai, padh lo answer nikalo aur mujhe answer batao. Main answer nahi batane wala. So in this way we have done a lot of work today, and I hope you'll find it important for you. अभी थोड़ा सा आपके आपके साथ बात कर. ओके सो इसी लेक्चर में 2 मिनट में करके लेता हूँ, ज़्यादा टाइम नहीं पास हुए. What is that? Look at the screen. Okay, the screen इधर लेके. Okay. उसको ऐसे ठीक है. ओके एक मिनट, जस्ट फॉर अ वाइल, 1 मिनट. Okay, so for 10th, na 10th May your exam is there. So
some tips I'm telling you for the studies. Okay, first of all, what you have to do is make parts of topic. Okay, एक टॉपिक का आपको चार चार पार्ट बनाना है, चार पांच जितना हो सके, और हर एक पार्ट पे फर्स्ट यू हैव टू रीड. व्हाट यू हैव टू रीड? ऑलवेज एनसीईआरटी प्रेफर करो, एनसीईआरटी, एनसीईआरटी का बुक रीड करना है आपको. प्लस मैंने जो नोट्स दिया है वो प्रेफर करो, प्लस एनी रेफरेंस बुक. ओके, उसके बाद में ये हर एक पार्ट का बोल रहा हूँ, मतलब फॉर एग्जांपल आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में ये इधर पोटेंशियल का किया, मतलब बाद में ई इज इक्वल टू माइनस डी बाई डी आर का किया, बाद में कैपेसिटर का किया, टाइप्स का किया, बाद में डायलेक्ट्रिक्स का किया, ग्रुपिंग का किया, ऐसे करके आप उसके पार्ट को, और बाद में एटलीस्ट ट्राई टू सॉल्व 50 प्रॉब्लम्स, 50 प्रॉब्लम्स पर ग्रुप एटलीस्ट, हाँ 50 प्रॉब्लम्स पर ग्रुप आपको करना ही है उसको, ठीक है. ये 50 प्रॉब्लम जब तक आप नहीं करते हो तब तक कुछ नहीं होने वाला. ओके, सो थोड़ा इसके ऊपर ध्यान दे दूँ. दैट वॉज फॉर यू पीपल एंड आई एम एक्सपेक्टिंग. अभी आज टुडे इज फ्राइडे, आज और कल टू डेज आर देयर, सो विश यू बेस्ट ऑफ लक. थैंक्स, रिगार्ड्स एवीएम, बाय.